किंगस्टन हॉस्पिटल मासब टैंक में सीनियर व तजुर्बेकार सर्जन्स डॉक्टर शौकत और डॉक्टर जैद पित्ता और अपेंडिक्स के ऑपरेशन किफायती खर्च पर कर रहे हैं। मूसरामबाग ब्रिज पर पुलिस ने ट्रैफिक को रोक दिया। उस्मान सागर के 6 गेट खोलकर 2000 यूनिट पानी को मूसी रिवर में छोड़ दिया। हिमायत सागर के 2 गेट खोलकर 2300 यूनिट पानी को छोड़ा गया है। वहीं पर हुसैन सागर से 1270 यूनिट पानी को भी छोड़ा गया है। 3 रिजर्वर पानी छोड़ने के बाद मूसी का फ्लड वाटर और ज्यादा भर गया है। जीएचएमसी ऑफिसर्स ने मूसी एरिया के लोगों को अलर्ट किया है कि जितने भी लोग मूसी रिवर के आसपास रहते हैं फौरन वहां से हट जाए। किंगस्टन हॉस्पिटल मासब टैंक में सीनियर माहिर व तजुर्बेकार सर्जन्स डॉक्टर शौकत और डॉक्टर जैद हर्निया, पित्ता और अपेंडिक्स के ऑपरेशन काफ़ी किफ़ायती खर्च पर कर रहे हैं। इस अस्पताल में माबदा ऑपरेशन निगहदाश्त की गैर मामूली सहूलत के साथ साथ तजुर्बेकार ICU टीम डॉक्टर फैसल की निगरानी में आपकी खिदमत के लिए मौजूद है। यहाँ थायराइड सर्जरी, हाइड्रोसेल, पेट के दर्द का इलाज और कई एक सर्जरीज की जाती है और अस्पताल में आला तिब्बी मियार का ख़ास ख्याल रखा जाता है।